सो हेलो गाइस, मेरा नाम है अरसलान खान और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम करने वाले हैं अनपैकिंग या अनबॉक्सिंग ही समझ लें। तो इसको अनपैक करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है और मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि अब हम रोज़ाना आपके लिए ऐसे न्यू और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहेंगे। सो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। तो गाइज़, आज हम करने वाले हैं अनपैकिंग। तो सब्सक्राइब कर लिया होगा ना चैनल को, अगर नहीं किया तो फिर ओके, वीडियो को लाइक कर देना। तो आज आप हमारे हाथ में देख सकते हैं, ये है एक एंड्रॉयड कीबोर्ड। जी हाँ, आपने बिल्कुल ही सही सुना, यह है एक एंड्रॉयड कीबोर्ड। मतलब आप इसमें ना पबजी भी खेल सकते हैं इसे लगाकर। बहुत ही मतलब बेटर फील होता है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरह। तो अब हम इस वीडियो में आपको इसकी कीमत, इसको अनपैक कर अनबॉक्स करके जो भी इसके फंक्शंस हैं वो सब ऑल बाय ऑल आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। सो आप हमारी वीडियो को फुल वॉच करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। माल है, माल तो है। है खुलता कहाँ से? ये रहा। ओहो, वो तेरी गिर जाएगा। राइट पर लिया हुआ है, समझा करें। ओ तेरी, ये सिल इसकी जो बैटरी है वो नीचे ही गिर गई, मैं भी उठाता हूँ। तो ये रही बैटरी इसकी, आप देख सकते हैं इसे। ये यहाँ पर पड़ी रहने दें। तेरी फिर से गिर गई। तो ये उसका था जो पैक, इस पर कर देते हैं। आप अनबैकिंग करें ना। ओए होए होए, ओए होए होए, क्या मस्त डिज़ाइन है। गाइस, क्या आप रेडी हैं? आप देखने वाले हैं। ये है हमारा एंड्रॉयड कीबोर्ड। इसका जो है ये बैक साइड है। तो फ्रंट साइड दिखाएं या नहीं? दिखाना चाहिए ना। वाह, आप देख सकते हैं, ये रहा हमारा भाईजान कीबोर्ड। आप देख सकते हैं इसे। थोड़े बटन प्रेस करके देखते हैं। बहुत इस वाओ, इस पर लिखा हुआ है सब्सक्राइब टू आवर चैनल। तो आप कर देंगे ना, इन्होंने लिखा हुआ है यार, आप करना तो पड़ेगा। तो अब हम इसके दिखाते हैं आपको फंक्शंस। ओके, सबसे पहले तो आप यहाँ पर जो सेल होते हैं, बैटरी वगैरह होती है, आप वहाँ यहाँ से डालेंगे। आप देख सकते हैं ना है, और यहाँ से आपने वो सेल डाल दिया, कर दिया। तो ये हमारे वो सेल, इसको हम यहाँ पर सेट करेंगे। तो आप भी कोई सेल यहाँ पर डाल सकते हैं। सेल आपने डालने, हम डाल देते हैं। ओ तेरी, सेल फिट हो गए। अब आपको हम दिखाते हैं ऑन करके। ओ तेरी, अब आपको दिखाते हैं। तो गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो बैटरी और ब्लूटूथ का निशान है, आप अगर ये कनेक्ट होगा तो आपको ये जो ब्लूटूथ के सामने वाला निशान है, ये यहाँ पर कोई लाइट चल रही होगी। तो हम इसका बैक साइड करते हैं। तो यहाँ पर जो है वो सेल हमने सेट कर दिया है। एंड यहाँ पर जो आपको बटन नज़र आ रहे होंगे, यहाँ पर लिखा है ऑफ़ ऑन। तो यहाँ पर फ़िलहाल हमारा ये ऑफ़ है, हमने इसे ऑन कर देना है। क्या हो गया, ये ऑन। और जब भी आप कनेक्ट करते हैं तो इस पर आपने करना है क्लिक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट चल रही है, आपको नज़र आ रही होगी। ये लाइट चल रही है, इसका मतलब है ये इसका ब्लूटूथ ऑन हो गया है और ये सर्चिंग में है। अब आप अगर आप यहाँ पर मोबाइल का डिवाइस ऑन करेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा। सो गाइस, इस कीबोर्ड की कीमत $20 है। बाकी आप अपने कंट्री में डॉलर की प्राइस से इसका पता लगा सकते हैं कि ये कितने का है। तो इस कीबोर्ड की कीमत
$20 है और ये $20 में बहुत बेस्ट मटेरियल है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कीबोर्ड जो है मोबाइल के लिए यूज़ कर गाइस, सकते हैं, अगर आपको हमारी कंप्यूटर ये के लिए, वीडियो किसी भी पसंद चीज़ आई के लिए हो आप यूज़ कर तो सकते प्लीज़ हैं आप इसे। हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दें। आपको रोज़ाना जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो होगी।